ओम नमः शिवाय, जय महाकाल, जय गुरुदेव। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बात करेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर, और वो टॉपिक है नींद। नींद हमारे शरीर के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि आप नींद में सोए हुए हो और खर्राटे, स्नोरिंग्स की समस्या जो होती है, और आप खर्राटे इस तरह से होते हैं कि आप भी नहीं सो पाते हो, या हमारे बाजू में जो सोया हुआ है सेम बेडरूम में, जहाँ पे हॉल में, वहाँ पे भी उस आवाज़ से बाकी लोग डिस्टर्ब होते हैं। तो आइए आज जानते हैं कि इन खर्राटों को कैसे कंट्रोल किया जाए। स्नोरिंग की समस्या जो है सोने के बाद, सी स्नोरिंग हैपेंस ड्यू टू द वाइब्रेशनल टिश्यूज विच इज बिटवीन द नोज एंड थ्रोट। हमारे नाक और गले के बीच में कुछ ऐसे टिश्यूज होते हैं जहाँ की एयर मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट नहीं होती है तो वो फिर एक खर्राटे के स्वर वहाँ से गूंजने चालू हो जाते हैं। कुछ एक ऐसी बहुत आसान प्राणायाम के तरीके हैं जिससे कि हमारे खर्राटे की समस्या चुटकियों में गायब हो सकती है, अगर आप इसे रोज अपना रहे हो तो। करना कब है? वेरी इंपॉर्टेंट, जब आप सोने जा रहे हो तो सोने के पहले आपको ये प्राणायाम करना है। इससे टिश्यूज काफी रिलैक्स होंगे और आप खर्राटे से बहुत दूर अपने आप को रख सकते हो एक गहरी नींद में। आइए जानते हैं। सबसे पहले जो प्राणायाम करना है आपको सोने से पहले, वो है भ्रामरी प्राणायाम। जैसे मैंने पहले भी बताया है, इसका तो बहुत बड़ा फायदा है स्लीपिंग डिसऑर्डर्स, जिनको नींद नहीं आती, तो ये खर्राटों के लिए भी बहुत उपयोगी है। जिन्हें अगर खर्राटे आ रहे हैं, मतलब नींद तो आ रही है, नींद की कोई तकलीफ नहीं है, समस्या नहीं है, लेकिन खर्राटे सोने के बाद स्नोरिंग की जो प्रॉब्लम्स है, तो लेट अस डू दिस। भ्रामरी प्राणायाम करना कैसे है? आपकी जो ये फिंगर्स है, स्मॉल फिंगर, इसको चिन के नीचे रखना है, रिंग फिंगर को ठीक नोज के नीचे, और जो मिडल फिंगर है हमारी, और जो फर्स्ट फिंगर, ये ऐसे आईब्रोज के ऊपर, और दोनों अपने अंगूठे को कान के यहाँ पे जो हमारे ईयर कैप्स है, उससे ईयर कैप से बंद कर देंगे। दोनों अंगूठे हमारे राइट और लेफ्ट ईयर कैप्स को बंद कर दिए हैं। अब हम लंबी गहरी सांस लेंगे और सांस को छोड़ते हुए हमिंग साउंड करना है। कैसे करना है देखिए, लेट अस स्टार्ट नाउ। लेट अस हैव अ लॉन्ग डीप ब्रीथिंग। देखा आपने, करना क्या है? हमने इस तरह से पोज बनाया, दोनों अंगूठे से, दोनों जो अपनी ईयर कैप्स है यहाँ पे एक्सटर्नल ईयर्स के, इसको हमने अंगूठे से ऐसे बंद किया, और इस तरह से पोज करने के बाद लंबी गहरी सांस लेना है आपको। आपकी स्पाइनल कॉर्ड इरेक्ट रखनी है, रीढ़ की हड्डी सीधी रखनी है। हमने सांस लिया और सांस को बाहर छोड़ते हुए मुंह को बंद रखना है, नाक से ही सांस को छोड़ना है, और हमिंग साउंड निकालना है, एक भौरा जिस तरह से साउंड निकालता है। जैसे मैंने सांस लिया, बहुत इजी है। सांस लिया, गले से सांस की यहाँ पे आपकी तरंगे होनी चाहिए, यहाँ पे यू हैव टू फील दैट वाइब्रेशन। कैसे? जैसे हमने सांस लिया, ऐसे सांस लिया, आंखें बंद, इस तरह से
आपको हमिंग साउंड करना है। तो ये हुआ भ्रामरी प्राणायाम। इससे आपकी खर्राटे बहुत ही कंट्रोल में हो जाएंगी और आप चैन की नींद सो सकते हो। दूसरा है, आपको एक उज्जयी ब्रेथ भी करना है भ्रामरी प्राणायाम के बाद में। वो कैसे करना है, अपने दोनों हाथों को ऐसे फोल्ड कर देंगे, जो ये हथेलियां हैं दोनों कंधों के यहाँ पे रखेंगे, रीढ़ की हड्डी सीधी रखेंगे, और ये जो हाथ है हमारा ऐसे होना चाहिए कि ज्यादा प्रेशर भी नहीं हो और ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं करे, हल्के ढंग से आपको सिर्फ ऐसे रखना है। फिर से आंखें बंद करनी है और आपको करना क्या है, सांस उज्जयी ब्रेथ। उज्जयी ब्रेथ मतलब गले वाली सांस लेनी है और छोड़नी है। जब हम सांस लेंगे गले वाली, तो दोनों हाथों को थोड़ा सा ऊपर उठाना है। देखिए कैसे मैं भी सांस भर रहा हूं अंदर, उज्जयी ब्रेथ है नहीं, गले वाली सांस। देखिए जब सांस ले रहे हो गले वाली सांस खींचना है आपको। सांस लेते हुए हाथों को ऐसे ऊपर की ओर लेके जाना है, और सांस को जब एक्सेल कर रहे हो बाहर, तब धीरे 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 नीचे। हमें दोनों का एक फ्लो रखना है। जब तक हाथ धीरे धीरे ऊपर कर रहे हो सांस लेना है, और सांस बाहर छोड़ते हुए हाथों को नीचे। लेट अस स्टार्ट नाउ। सीधे रीढ़ की हड्डी सीधे, लंबी गहरी सांस पहले अंदर और बाहर। अब उज्जयी ब्रेथ लेंगे, गले वाली सांस मुंह से बंद, और गले से सांस को खींचेंगे और एक्सेल भी वहीं से करेंगे। लेट अस स्टार्ट नाउ। बहुत आसान तरीका है। उज्जयी ब्रेथ के साथ इस पोज को आप कीजिए। हमारे जो टिश्यूज हैं वो काफी एकदम नॉर्मल होंगे, कंट्रोल होंगे, जिससे कि सोने के बाद जब आप सोओगे तो वहां पे जो भी तकलीफें थी वो पूरी निकल जाएंगी और आपको खर्राटे नहीं आएंगे। और इसके पहले करना है भ्रामरी प्राणायाम। दोनों आप 7 से 8 मिनट, 7 to 8 मिनट्स कर सकते हो, या तो फिर एटलीस्ट 9 राउंड। 9 राउंड जैसे कि हमने ये किया, सांस लिया, सांस छोड़ा, भ्रामरी, और ये भी आपको 9 राउंड। आप देखोगे कि वेरी फर्स्ट डे ही काफी इफेक्टिव हो जाएगा। जो भी आप खर्राटे ले रहे थे, आपकी स्नोरिंग की समस्या थी, पूरी तरह से गायब हो जाएगी और अपने आप को बहुत ही स्टेबल पाओगे और एक चैन सी, बोलते हैं ना कि साउंड स्लीप का मजा ले पाओगे। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग मी। और इस टॉपिक को यहीं पे खत्म करते हैं। अगली बार कुछ अच्छे टॉपिक के साथ मिलते हैं। तब तक अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए। सबसे बड़ी चीज है, अपने कॉन्फिडेंस को अपने साथ मजबूती के साथ बना के रखिए। ये दौर की यही मांग है। योर स्ट्रॉन्ग कॉन्फिडेंस विल गोइंग टू डू एवरीथिंग फॉर यू। वंस अगेन थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग मी। जय महाकाल, जय गुरुदेव, जय हिंद। टेक केयर ऑफ योर फैमिली। मिलते हैं बहुत जल्दी। थैंक्स।